तो अगली न्यूज आती है गुजरात से, जहां पुलिस ने एक घर पे रेड मारा। पता है घर से क्या निकला? 792 बोटल्स ऑफ विस्की, वोडका और बियर कैन, जिसकी टोटल वर्थ 2.76 लाख थी। अरे इंटरेस्टिंग चीज तो ये है कि पता है ये कहां कहां से निकले हैं? टॉयलेट सीट के नीचे से। अरे अभी तो और सुनो, इलेक्ट्रिक सॉकेट के पीछे से, टाइल्स के नीचे से, घर की दीवारों के अंदर से। नहीं मतलब क्या गुजरात को ड्राई से वेट करके ही छोड़ने का प्लान है क्या? ये स्टोरी अजय देवगन तक नहीं पहुंचनी चाहिए, नहीं तो रेड 3 बन जाएगी।